मैं झारखंड रांची से आई हूँ और ये मेरे पति राजेश जैन हैं। इनको 25 साल में शादी को 25 साल हो गए और ये बहुत परेशान थे। मैं जब से शादी हुई तब से मैं इनको ऐसे ही देखी हूँ। ये सांस लेने में इनको बहुत प्रॉब्लम होती थी, तो मैंने बहुत सोचा कि इनको दिखाऊं, लेकिन कुछ ऐसा समझ नहीं आता मैं कहाँ दिखाऊं। तो इसी बीच मेरे को इधर आना हुआ अभी। तो सांस लेने में इनको क्या प्रॉब्लम होती थी बताइए? रात में होती थी ना? रात में ये बैठ जाते थे उठ करके और ये बोलते थे मेरे को सांस लेने में बहुत दिक्कत है, इसलिए मैं बैठा हूँ। फिर मैं इन्हें सुलाती थी। हाँ, बैठे बैठे ही सोते थे ये। फिर उठाती थी इन्हें, फिर देखती थी मेरे को तकलीफ हो रहा। कभी कभी तो गिर भी जाते थे ये सांस लेते लेते। तो फिर बहुत प्रॉब्लम ही था उन्हें, तो मैं इधर आई तो फिर मैं इनको दिखाई बॉम्बे। तो अभी ये मैं बस थोड़ा ऑपरेशन कराने के बाद मेरे को थोड़ा आराम लग रहा है। मैं देख रही हूँ ये सो पा रहे हैं अच्छे से। अब वैसा कोई टेंशन नहीं कि उठ के बैठ रहे हैं या इनको किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो रहा है। आराम से सांस ले रही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब तो बहुत अच्छा लग रहा। सुबह उठने का क्या अभी फ्रेश लगता है? बहुत फ्रेश, बहुत फ्रेश। पहले तो मतलब लगता था कि एकदम बैठे बैठे सो जा रहे हैं। दुकान में भी बैठते थे तो सो जाते थे बैठे बैठे, लेकिन अब वैसा नहीं लग रहा। बहुत ही अच्छा लग रहा। अभी ऑपरेशन का 12 दिन हुआ है ना आपका? हाँ, ऑपरेशन का 12 दिन। दर्द कम हो गया अभी? जी, अभी दर्द कम हो गया कि बहुत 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 अच्छा हो गया था। अभी आपको जो रात में आपको दिक्कत होती थी सांस कोई वो प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होगी। अब नाक से भी सांस ले रहे हैं, आवाज भी खत्म हो गया था। जो अच्छा, पहले खराटा आता था खराटे खत्म हो गए? नहीं, बिल्कुल नहीं। अब एकदम बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे। और जो झटके सर आते थे तो मेरी नींद अब 25 साल बाद अब नींद आना चालू हुआ है सर। आपको देख के इनको डर लगता होगा ना कि भाई ऐसे मैं सांस बहुत डर जाती थी इन्हें देख करके। हमारे अगल बगल समझ कोई ही सो नहीं नहीं आता पाता था था। क्या। मैं जब ट्रेन में चलती थी ना मेरे को सोचना पड़ता था कि कैसे लोगों को बताऊं, क्योंकि सभी लोग पूछते थे क्या ऐसे सो रहे थे, ऐसे कर रहे थे, ऐसा प्रॉब्लम है। सबको बताना पड़ता था मेरे को कि आपने इतने साल इलाज क्यों नहीं कराया? इलाज तो मैं कराई थी। कहाँ पे? मद्रास में। मद्रास में। अच्छा, तो उन्होंने हड्डी अपोलो, तो उन्होंने कहा कि यह हड्डी बढ़ा हुआ है, इसका ऑपरेशन करना पड़ेगा। वो किया था ना? मैंने करवाया वहाँ ऑपरेशन। कुछ फर्क नहीं पड़ा? नहीं, कोई कुछ फर्क नहीं पड़ा। अब तो बहुत बेटर है। चलिए अभी तो 12 दिन ही हुए। हाँ हाँ। थैंक यू। हाँ, कुछ वजन घटा कि नहीं? 10-12 दिन में? वजन तो घटा है। 7 किलो वजन कम हो गया। 7 किलो 12 दिन में। लेकिन अभी सर आप आपको इनको इतना बताइए बड़ा जो क्या आपका पेट है ना, आगे उसको और अंदर- कम करिए। मई में Exactly, आना और कम 10 करिए। 10 kg आपको भी और कम करना है। रब करेगा, रब करेगा। मई में आऊंगी तो एक बार मेरा बेटा जो मेडिकल कर रहा है ना, उसको भी मैं एक बार आपको दिखाऊंगी। शायद लगता मेरे को कहीं उसको भी प्रॉब्लम है।